इस वीडियो में हम वर्मिसेली उपमा या नमकीन सेवई बनाएंगे। तो चलिए शुरू करें वर्मिसेली उपमा की रेसिपी। गरम पानी में 2 चम्मच नमक डालें। पानी के उबलने पर सेवई डाल दें। ऐसे और भी आसान वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी हम कोई नई रेसिपी अपलोड करें आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। 1 से 1.5 मिनट तक उबालें। अब पानी ड्रेन कर लें, फिर उबले हुए सेवई को ठंडे पानी से धो लें। अब 2 चम्मच तेल डाल लें ताकि पकाते वक्त सेवई स्टिकी ना हो जाए। अब 3 चम्मच गरम तेल में सरसों डालकर सौटे कर लें। अब 1 कटी हुई प्याज और करी पत्ता डालकर सौटे करें। अब आप अपने चॉइस की सब्जियां डाल सकते हैं। यहाँ हमने गोभी, गाजर, कॉर्न और शिमला मिर्च डाले हैं। स्वाद अनुसार नमक डालकर मिक्स कर लें। अब 1 कटी हुई हरी मिर्च और अदरक डालकर मिक्स कर लें। क्रश्ड मूंगफलियां डालकर मिक्स कर लें। सेवई डालकर मिक्स कर लें। अब 2 चम्मच सांभर पाउडर डालकर मिक्स कर लें। लीजिए बन गई नमकीन सेवई।